Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Today we'll start lecture number 21. And the title of lecture number 21 is IMC Partners and Industry Organization. First, we will discuss who are the IMC partners. In last lecture, we discussed what is integrated marketing communication is, and today we will know who are the partners in IMC. Then we will discuss how is the agency world organized. Third, how do media partners fit in? Fourth, behind the message is the company client. Next, how does the agency client relationship work? So we have a discussion how you can interact with the agency and what are the responsibilities and functions of the agencies, and similarly how you deal with your agency as a client. And the chapter perspective are changing world. And before we start our formal discussion, I just want to make a comparison between the old world and the new world. In old world, we have marketing communications dominated by advertising agencies. In new world, more use of other marketing communications functions and focus on mass media in old world. And in new world, the focus is on willingness to consider other media to reach consumers. So this today's lecture is based on how the integrated marketing communication partners work with each other. And before starting our discussion, we just want to make a comparison between the old world and the new world. In old world, the mostly work was done by the advertising agencies, but now we have so many options other than the advertising agencies. Similarly, pehle kya tha ki aapne apne mass media ko use karna hai aur iske through jo se aapne apna message jo se bahut sare logon tak pahunchana hai. लेकिन अभी क्या है कि विलिंगनेस टू कंसीडर अदर मीडिया टू रीच कंज्यूमर. अभी आप क्या कर रहे हैं कि अभी आप अपना जो मैसेजों से आपकी कोशिश होती है कि उसको मोर इफेक्टिवली अपने टारगेट ऑडियंस तक पहुंचाया जाए. सो दीज आर द कंपैरिजन ऑफ ओल्ड वर्ल्ड एंड न्यू वर्ल्ड की पहले कैसे काम होता था और अब क्या है. जारी बात है कि with the passage of times, there are changes are taking place, and naturally there are every field is changing due to advancement in technological sides and advancement in the communication channels that also affecting the integrated marketing communication. So next one, we are going to discuss a case. And this is basically just for reference purpose. You are able to understand the concept more nicely. This is the case of Philips Groups. Philips Groups जो है ये एक advertising agency है, और इन्होंने जब अपनी advertising agency establish की तो इनका ये objective था कि हम जो है customers को ज़्यादा वेटेज देंगे, इम्पोर्टेंस देंगे, और हम कंसंट्रेट करेंगे ऑन द फीडबैक ऑफ आवर कस्टमर्स. तो उन्होंने क्या किया कि ये जो कॉन्सेप्ट था कि जी हम फीडबैक पर बेस करेंगे, उसके लिए उन्होंने जहाँ पर और बहुत सारे तरीकाकार इख्तियार किए. एक काम उन्होंने ये किया कि अपने ऑफिस के अंदर एक बहुत बड़ा एक नोटिस बोर्ड, जिसको वो कहते थे वॉल, द वॉल,
जैसे कि इस पिक्चर में आपको नजर आ रहा है। और ये जो थे यहाँ पर कोई भी शख्स कोई भी मैसेज प्लेस कर सकता था फॉर फीडबैक। और लोग जो था यानी कि आपके ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी आपके हैं आपके एम्प्लॉयज हैं आपके कुलीग्स हैं वो आपके मैसेजेस देखते थे और उसके ऊपर अपनी फीडबैक देते थे। और ये जो सारा प्रोसेस था इसको उन्होंने बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज किया हुआ था, उन्होंने बहुत ज़्यादा इसको इनकरेज किया हुआ था। और अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ये था कि पीपल गिव देम देयर ओपन फीडबैक। और लोग यहाँ पर इस वॉल्स पे आके ना सिर्फ नोटिसेस पढ़ते थे, क्रिएटिव काम देखते थे, प्लान्स देखते थे, जो एड डिज़ाइन किए जाते थे उनको देखते थे, बल्कि अपनी सजेशन देते थे, फीडबैक देते थे, जिससे ये होता था कि वो जो उसका जो बनाने वाला है द पर्सन हु इज़ रिस्पॉन्सिबल ही इज़ एबल टू गेट अ वेरी गुड फीडबैक एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट फीडबैक ही इम्प्रूव हिज वर्क। अब ये जो कॉन्सेप्ट जो सा था ये जो इस कंपनी का जो ऑनर था मिस्टर फ्लैप्स ये उनका यानी कि आइडिया था। और वो कहते हैं कि जी हाउ आई लर्न दिस आइडिया, वो कहते हैं कि मैं जब अपने यानी कि शुरू के दिनों में ही वॉज पार्ट ऑफ ए म्यूजिकल बैंड, तो वो कहते हैं कि हम एक म्यूजिकल बैंड का हिस्सा थे और मैं भी उसी म्यूजिकल बैंड का एक मेम्बर था। तो जब हम कहीं परफॉर्मेंस दे रहे होते थे तो अगर वहाँ पर लोग हमें सुन रहे हैं और अपने सीट्स पर बैठे हुए हैं तो दैट मीन्स कि दे आर इंजॉइंग आवर म्यूजिक। बट इफ पीपल स्टार्ट मूविंग और वो लोग अपनी सीट से उठकर जाना शुरू हो जाते थे तो हमें एक मैसेज मिल जाता था कि पीपल आर नॉट लाइकिंग आवर म्यूजिक। तो कहते फिर हम एज ए ब्रांड एज ए बैंड हम क्या करते थे कि हम इमीडिएटली वो जो म्यूजिक होता था या वो जो ट्यून होती थी उसको हम चेंज कर देते थे। तो वही कहते हैं कि मैंने वहां से एक सबक सीखा अपने उन बैंड के दिनों से कि फीडबैक कितनी इम्पॉर्टेंट है। अगर आप अपने कंज्यूमर की अपने ऑडियंस की फीडबैक पर नहीं चलेंगे तो फिर वही हाल होगा कि आप म्यूजिक तो प्ले कर रहे हैं, आप बैंड तो बजा रहे हैं, लेकिन आपके जो ऑडियंस जो हैं वो उठकर चले जाएंगे क्योंकि उनको आपका म्यूजिक और आपकी ट्यून्स जो हैं वो पसंद नहीं है। आइए देखते हैं इसकी थोड़ी सी डिटेल में जाते हैं। तो मैंने आपको फीडबैक बताई है कि व्हाट इज फ्लैप्स ग्रुप और व्हाट इज देयर आइडिया टू डिवेल्प द वॉल। अब इसमें क्या जी चैलेंज किया था, चैलेंज ये था गेट फीडबैक फॉर द एजेंसीज वर्क। एक्चुअली दे वांट टू गेट द फीडबैक हाउ दे आर वर्किंग, व्हाट पीपल आर सेइंग अबाउट देयर वर्क। अब उसके लिए उन्होंने क्या किया, द आंसर द वॉल ऑफ आइडियाज, दे क्रिएटेड अ वॉल ऑफ आइडियाज। जिस तरह की भी हम पिक्चर में देखा है एक उन्होंने बहुत बड़ी यानी कि कोई 30 फीट की उन्होंने एक वॉल क्रिएट की और उस पर हर बंदा जो सा था अपना जो भी काम करता था वो उसके ऊपर प्लेस कर देता था। सर्विस ऑफ क्लाइंट्स सप्लायर्स एंड एम्प्लॉयज, इसके अलावा वो अपने कस्टमर से अपने सप्लायर्स से उनके सर्वे कंडक्ट करते थे। उन सर्वेज में उनसे पूछा जाता था, उनसे फीडबैक ली जाती थी कि हाउ दे लाइक देयर वर्क। वॉल बैंगर्स एंड ब्रेन बैंगर्स बॉल्स, इसी तरह उन्होंने यानी कि फंक्शंस अरेंज करते थे। एक वॉल बैंगर्स होते थे कि जो भी लोग यानी कि कमेंट्स करते थे उनकी गैदरिंग होती थी, और इस तरह एक ब्रेन बैंगर्स होता था जो कि बेस कर रहा था ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशंस पे। ये जब उन्होंने कोई ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन करना होता था तो वो एक ब्रेन बैंगर्स के नाम से एक गैदरिंग करते थे। अब रिजल्ट्स इसके क्या हुए कि रिकग्नाइज एज ए वेरी क्रिएटिव एजेंसी जस्ट बिकॉज ऑफ दिस प्रैक्टिस by getting the feedback from their customers, from their suppliers, from their stakeholder, they are able to establish a very creative advertising agency. Impressive client list, Petco, Whole Foods, Panasonic, and soon they are able to grab the attention of the leading brands like Petco, Whole Foods, and Panasonic. और ये इनके उस पर
इनके क्लाइंट्स बन गए और दे आर एबल टू मेक एंड एस्टेब्लिश अ गुड एडवर्टाइजिंग एजेंसी. सो इन शॉर्ट, इस जो केस स्टडी आपको जो प्रेजेंट करने का ये मकसद था कि आपको अंदाजा हो जाए कि फीडबैक जो सी है वो कितनी इम्पोर्टेंस है. अगर आपको अच्छी फीडबैक मिल रही है और आप उस फीडबैक को इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं, इट विल गिव यू अ गुड आइडिया. अच्छा, नेक्स्ट जो है थ्री प्लेयर्स इन द गोल्डन ट्रायंगल, कि आपके वो तीन प्लेयर्स कौन से हो सकते हैं. गोल्डन ट्रायंगल उन्होंने कहा द गोल्डन ट्रायंगल ऑफ इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन पार्टनर्स, कि आपके जो इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन है इसमें आपके तीन पार्टनर्स होते हैं और तीन पार्टनर्स की वजह से उन्होंने इसको एक ट्रायंगल बना लिया है और उसको जस्ट टू एम्फेसाइज मोर दे आर सेइंग द गोल्डन ट्रायंगल. अब ये तीन पार्टनर कौन से हैं, एक आपकी कंपनीज हैं, एक आपका मीडिया है और एक आपकी एजेंसीज हैं, कस्टमर्स एंड अदर कंपनी स्टेक होल्डर्स. और इनके दरमियान में क्या है कि आपके जितने भी कस्टमर्स और अदर कंपनी स्टेक होल्डर जो से हैं वो सेंटर में है. इन शॉर्ट कि अगर आप इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन पे काम कर रहे हैं तो आपको इन तीन लोगों के साथ क्लोजली कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा और इनके साथ आप मिलकर काम करते हैं. और वो क्या है कि नेचुरली एक कंपनी होती है, एक आपकी एडवर्टाइजिंग एजेंसी होती है और आपका जो मैसेज जो है किसी मीडिया के थ्रू ही आपके कस्टमर तक पहुंचेगा. एक और एग्जांपल देखते हैं कि हाउ कंपनीज आर यूजिंग इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन. अब ये जो है आईएमसी इन एक्शन में जो है हम आपको दिखा, मैं आपको भी यानी कि सामने आपको जो दिखा रहा हूँ इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन में, दिस इज मॉल ऑफ अमेरिका. अब ये क्या है कि ये एक्वेरियम होते हैं पूरा, यानी कि आपका ग्लास कवर होता है और उसके बाद आपको सी लाइफ दिखाई जा रही होती है. सी लाइफ में क्या है, आपकी फिशेज हैं और भी जितने हैं और आप इसके अंदर एक पाथ बना हुआ था, इस पर आप मूव कर रहे होते हैं. आप रियल लाइफ में जो है इनको सी लाइफ और ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ फिशेज और अदर सी एनिमल्स जितने भी उनको आप देख सकते हैं. अब मॉल ऑफ अमेरिका की दे आर सेलिब्रेटिंग देयर 10th एनिवर्सरी और वो चाहते थे कि उनकी यानी कि एक इंटीग्रेट मार्केटिंग कम्युनिकेशन मैसेज जो है वो कस्टमर्स तक पहुंचे. तो हाउ दे प्रैक्टिकली यूज द इंटीग्रेट मार्केटिंग कम्युनिकेशन चैनल, लेट्स वी सी. द चैलेंज वाज प्रमोट मॉल ऑफ अमेरिकाज 10th एनिवर्सरी. दे वांट टू प्रमोट और दे वांट टू सेलिब्रेट द 10th एनिवर्सरी ऑफ मॉल ऑफ अमेरिका. एंड मॉल ऑफ अमेरिका इज बेसिकली अ लार्ज एक्वेरियम where you can see the sea life in their natural environment. अच्छा, आंसर क्या था, एन आई एम सी प्रोग्राम कंपेन फीचरिंग द थीम सेलिब्रेटिंग अ डिकेड ऑफ फन एफर्ट्स टू इन्वॉल्व एज मैनी मीडिया पार्टनर एज पॉसिबल. अब उन्होंने जो है वो हमने जो पहले शुरू में बात की थी कि आप कोई ना कोई अपना ऑब्जेक्टिव है, तो उन्होंने अपना एक ऑब्जेक्टिव और एक थीम एस्टेब्लिश किया और थीम क्या था कि सेलिब्रेटिंग अ डिकेड ऑफ फन. और उसमें उन्होंने क्या किया, एफर्ट्स टू इन्वॉल्व एज मैनी मीडिया पार्टनर एज पॉसिबल. एक थीम उन्होंने डेवलप किया और उसके बाद उन्होंने ये कोशिश की कि जितने ज्यादा उनको मीडिया पार्टनर मिल सकते हैं, जितने ज्यादा टेलीविजन चैनल्स, जितने ज्यादा प्रिंट मीडिया, न्यूज़पेपर, मैगजीन्स और अगर यानी कि किसी किस्म का भी मीडिया है कि वो इनके साथ इनकॉर्पोरेट करे और उनका जो थीम है, मैसेज है, उसको हाईलाइट करे अपने मीडियाज में. उसके लिए इन्होंने एक बहुत लंबी इन्होंने एक स्ट्रगल की, कोशिश की, मेहनत की और फाइनली व्हाट हैपन, यूएसए टुडे फ्रंट पेज स्टोरी. अब दिस इज वन ऑफ द लीडिंग न्यूज़पेपर ऑफ अमेरिका और उसके फ्रंट पेज पर उनकी जो 10th एनिवर्सरी है उसकी लीडिंग स्टोरी जो सी है उसको प्रिंट किया गया. CBS संडे मॉर्निंग पीस, जैसे हमारे यहाँ पे भी मॉर्निंग शोज आते हैं तो उसमें भी जो उनका एक फेमस जो है CBS संडे मॉर्निंग शो, उसमें उन्होंने इसको
یعنی کہ ہائی لائٹ کیا، اس کو ڈسکس کیا، اس کے متعلق بات کی، ڈسکشن کی. اے پی اسٹوری کیریڈ بائی 30 نیوز پیپر. اب آپ کی جتنی بھی یعنی کہ اس کی جو آپ نے جو ایک پریس ریلیز تھا یا آپ نے جو پریس بریف تیار کی ہوئی تھی، اس کو تھرو ایسوسیٹ پریس جو سے آپ کے 30 نیوز پیپرز نے اس کو اپنے نیوز پیپرز میں اس کو جگہ دی. اب آپ دیکھیں کہ ایک مال آف امریکہ ہے، اس کی 10th اینیورسری ہے، لیکن انہوں نے کس طرح اسٹرانگلی اس کو کمیونیکیٹ کیا کہ آپ جب لیڈنگ نیوز پیپر اٹھائیں اس میں بھی اسی کی اسٹوری ہو، آپ ٹیلی ویژن آن کریں اینڈ یو وانٹ ٹو سی یور فیمس پروگرام، وہاں پہ بھی اس چیز کو ڈسکس کیا جائے. پھر اس کے بعد اگر آپ کوئی بھی اور نیوز پیپر اٹھاتے ہیں تو یو ول فائنڈ دا سیم نیوز ان ڈفرنٹ نیوز پیپر. سو دس از دی پاور آف انٹیگریٹڈ مارکیٹنگ کمیونیکیشن. If you do your communication in this way, you are able to achieve your objective. یہ نہیں ہے کہ ایک اخبار میں دے دیا، اٹس انف ٹیلی ویژن پہ دے دیا، اٹس انف ویب پر ایڈورٹائز کر دیا اور کہہ دیا کہ جی یہ کافی ہے. آپ کو اپنی جتنی بھی کمیونیکیشن چینلز ہیں ان کو آپ اس میں انٹیگریٹ کرنا چاہیے، اور انٹیگریشن اس طرح ہونی چاہیے کہ ہر چینل سے آپ کا سیم میسیج جو ہے وہ کمیونیکیٹ ہو رہا ہو. فرسٹ پارٹ آف گولڈن ٹرائی اینگل دی ایجنسی. اب ہم جو ان سے ڈسکشن کریں گے ون بائی ون کے جو آپ کے گولڈن ٹرائی اینگل سے جو پارٹنرز ہیں یہ کون کون سے ہیں. یہ تو ہم نے ڈسکس کر لیا کہ اس میں آپ کی ایجنسیز بھی آتی ہیں، میڈیا بھی آتے ہیں، آپ کی کمپنیز بھی آتی ہیں. تو فار دا سیک آف ڈسکشن وی ول اسٹارٹ فرام دا ایجنسیز. اب ایجنسیز سے ہماری جو مراد ہے دیز آر دا ایڈورٹائزنگ ایجنسیز، ٹھیک ہے. اور اس میں صرف ایڈورٹائزنگ ایجنسیز ہی نہیں آتی، اس میں دیر آر سو مینی ٹائپس آف ایجنسیز آر انوالو. لیٹس وی ہیو اے لسٹ آف دوز ایجنسیز. سی دا فرسٹ ون، دی موسٹ کامن ٹائپس آف ایجنسیز میں دا فرسٹ ون از ایڈورٹائزنگ ایجنسی، جس سے ہم سارے ہم سب اس کو جانتے ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ ایڈورٹائزنگ ایجنسیز کیا ہوتی ہیں اور کیسے کام کرتی ہیں. پھر اس کے بعد آپ کی کچھ اسپیشلائز ایجنسیز ہوتی ہیں لائک ڈائریکٹ مارکیٹنگ. یہ صرف آپ کو اگر ڈائریکٹ مارکیٹنگ ایکٹیویٹیز چاہیے یا آپ ڈائریکٹ مارکیٹنگ کو یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ آپ کو اس سائٹ پر آپ کو ہیلپ کریں گی، اور دیز آر دا ویری اسپیشلائزڈ ڈائریکٹ مارکیٹنگ ایجنسیز. اس کے بعد کچھ کمپنیز ہوتی ہیں جو کہ ایونٹس میں اسپیشلائز کیا ہوتا ہے، دے آر ایونٹس ایجنسیز who organize events for your product, for your organization or for your brand. ان کی اسپیشلٹی یہی ہوتی ہے کہ ان کو آپ کوئی بھی ٹاسک دے دیں، دے کین ارینج یور ایونٹس ویری نائسلی. اس کے بعد ایک ہوتی ہیں آئی ایم سی، انٹیگریٹ مارکیٹنگ کمیونیکیشن. اگین اسپیشلائز ایجنسیز ہیں، ان کا کام کیا ہے کہ یہ آپ کو ہیلپ کرتی ہیں، فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں، گائیڈ کرتی ہیں، ایجوکیٹ کرتی ہیں کہ ہاؤ یو کین پروموٹ انٹیگریٹ مارکیٹنگ کمیونیکیشن ود ان یور آرگنائزیشن. اس کے علاوہ ایک اور یعنی کہ اسپیشلائز ایجنسیز آ رہی ہیں، دیز آر دا پیکیجنگ. پیکیجنگ اگین اٹس ویری امپورٹنٹ، دس از دی لاسٹ کانٹیکٹ پوائنٹ آف یور کسٹمر ود یور پروڈکٹ. اور پیکیجنگ اتنی امپورٹنٹ ہے کہ بعض اوقات آپ کی ساری جو سی ہے وہ کمیونیکیشن جو سی ہے وہ فیل ہو جاتی ہے اگر لاسٹ ٹائم پہ کسٹمر نے جسٹ بیکاز آف دا پیکیجنگ اس نے کسی اور برانڈ کو پک کر لیا اور آپ کے برانڈ کو ڈراپ کر دیا. اور یہ بہت کامن ہوتا ہے کہ بعض وقت ہم جاتے ہیں، ہمارے ذہن میں آئیڈیا ہوتا ہے، لیکن جب ہم وہاں جاتے ہیں تو ہمیں ایک اور یعنی کہ سملر پروڈکٹ جس کی پیکیجنگ ہمیں تھوڑی سی بہتر لگ رہی ہوتی ہے یا وہ ایک پازیٹیو امیج دے رہی ہوتی ہے اور ہم کہتے ہیں کہ اٹ سیمس کہ دس از اے سلائٹلی بیٹر اور امپروو کوالٹی پروڈکٹ. تو یہاں پہ بھی یہ جو پیکیجنگ کمپنیز ہیں یہ آپ کو ہیلپ کرتی ہیں کہ آپ کس قسم کی پیکیجنگ یوز کریں، پیکیجنگ کو ڈیزائن کیسے کریں، اور ان سے ریلیٹڈ جتنے بھی ایشوز ہوتے ہیں
वो आपको उसमें आपको यानी कि हेल्प आउट करती है. तो ये जो एजेंसीज जो हैं जो सिर्फ पैकेजिंग साइड को देख लेती हैं उन्हें हम कहते हैं पैकेजिंग एजेंसीज. फिर कुछ एजेंसीज हैं वो बड़ी स्पेशलाइज किस्म की सर्विसेज दे रही होती हैं पब्लिक रिलेशन से रिलेटेड. कि अगर आपको पब्लिक रिलेशन या PR साइड पे आपको हेल्प चाहिए, यू वॉन्ट टू इम्प्रूव द इमेज ऑफ योर ब्रांड और कंपनी, देन दीज आर द कंपनीज हु कैन हेल्प यू, असिस्ट यू एंड गाइड यू. रिलेशनशिप मार्केटिंग अगेन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. और बाज़ुकात आपको रिलेशनशिप मार्केटिंग की जरूरत होती है कि यू वांट टू एस्टेब्लिश गुड रिलेशनशिप विद योर कस्टमर और द स्टेक होल्डर्स और दोज हु हैव द इन्फ्लुएंस ऑन योर ब्रांड. तो दीज आर द स्पेशलाइज्ड एजेंसीज हु हैव द स्पेशलाइजेशन इन डेवलपिंग एस्टेब्लिशिंग रिलेशनशिप मार्केटिंग. तो ये फिर आपको हेल्प करती हैं, आपको गाइड करती हैं कि आप कैसे रिलेशनशिप मार्केटिंग कर सकते हैं. और फाइनली सेल्स प्रमोशंस. हमें मालूम है कि सेल्स प्रमोशंस क्या है, आपके कूपन हैं, डिस्काउंट्स हैं, आपके यानी कि रिबेट्स हैं, गेम्स हैं, कॉन्टेस्ट हैं, स्वीपस्टेक्स हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं. अब यह कि आपको किस किस्म की प्रमोशन चाहिए, उसको आप कैसे लॉन्च करें और उसको आप कैसे रन करेंगे, कैसे प्रमोट करेंगे, ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको कौन हेल्प करेगा, ये आपको हेल्प करेंगी सेल्स प्रमोशन एजेंसीज. सो दीज आर द फ्यू टाइप्स ऑफ मोस्ट कॉमन टाइप्स ऑफ एजेंसीज जो कि हमने डिस्कशन स्टार्ट की थी एडवर्टाइजिंग से. फिर उसके बाद डायरेक्ट मार्केटिंग, इवेंट्स, IMC, पैकेजिंग, पब्लिक रिलेशंस, रिलेशनशिप मार्केटिंग एंड सेल्स प्रमोशंस. अब एक और यहाँ पर भी बात आपसे शेयर करनी है, दैट इज टेल्स फ्रॉम द रियल वर्ल्ड. अब टेल्स फ्रॉम द रियल वर्ल्ड में क्या है कि इन एन अटेम्प्ट टू अट्रैक्ट न्यू क्लाइंट्स सम एड एजेंसीज हैव जंप्ड ऑन द IMC बैंडवैगन एंड नाउ पोजीशन देमसेल्फ्स एज IMC एजेंसीज. इन द रियल वर्ल्ड इट इज इम्पॉर्टेंट टू लुक डीपर. Some of these agencies simply say they can handle IMC but really do not have the organization or experience to adequately address all the IMC functions. अब यहाँ पर उसने एक यानी कि बात की है actually क्या होता है. अभी आपके सामने पिछली slides में मैंने बहुत सारी आपको types of agencies बताई. अब वो ये कह रहे हैं कि ये देखते हुए कि जी मार्केट में एक अपॉर्चुनिटीज है, समटाइम्स एजेंसीज जो है वो क्लेम करती हैं कि जी सपोज हमारी पब्लिक रिलेशनिंग में हमारी एक्सपर्टीज है, कोई कहते हैं जी हमारी पैकेजिंग में है एक्सपर्टीज, लेकिन वो कहते हैं कि बाज़ औक़ात ऐसी कोई बात नहीं होती कि दे आर नॉट एक्सपर्ट इन दोज फील्ड, बट जस्ट बिकॉज ऑफ कि देयर इज अ ग्रोइंग नीड इज देयर और दे फाइंड अ पोटेंशियल एंड दे स्टार्ट क्लेमिंग जी वी आर द एक्सपर्ट ऑफ दैट, बट एक्चुअली दे आर नॉट द एक्सपर्ट. सो कहने का मकसद ये है कि सिर्फ ये कहने से कि जी हम ये भी कर लेते हैं, हम ये भी कर लेते हैं, या मैं इस चीज़ का भी एक्सपर्ट हूँ, मैं इस चीज़ का भी एक्सपर्ट हूँ, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आपके पास वाकई ही उस यानी के लेवल की एक्सपर्टीज या उस लेवल का नॉलेज नहीं होता. तो उसने भी यही कहा है कि बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो ये क्लेम तो करती हैं कि जी हम एक्सपर्ट हैं एंड वी नो व्हाट इज IMC, बट एक्चुअली दे डोंट नो. और इन शॉर्ट कि यू शुड बी वेरी केयरफुल कि व्हेन यू आर हायरिंग द सर्विसेज ऑफ एनी एजेंसी यू शुड हैव अ वेरी गुड आइडिया एंड प्लीज इवेल्युएट बिफोर टेकिंग द सर्विस ऑफ एनी एजेंसी. Either they are expert, they have the required skill or knowledge or know-how. अगर उनके पास expertise नहीं है, knowledge नहीं है, तो फिर अगर आप उनकी services लेंगे भी तो उसका कोई फायदा नहीं होगा. Second part of golden triangle, the media. अब एजेंसीज को हमने डिस्कस कर लिया, आपको टाइप्स भी उसके बता दी. अब जो सेकंड जो पार्टनर जो दैट इज मीडिया.
और मीडिया की जो इम्पोर्टेंस है वो यही है कि मीडिया के बगैर आप अपना मैसेज उनसे है वो कम्युनिकेट नहीं कर सकते। आइए देखते हैं कि मीडिया में हम मज़ीद क्या क्या डिस्कस कर सकते हैं। मीडिया डिपेंड ऑन आउटसाइड सोर्सेस। देखिए पहली जो बात है, मीडिया सेल्फ कुछ नहीं कर सकता। टेलीविजन चैनल है ना, वो अपने पास को किसी ब्रांड का एड नहीं दे सकते, तो उनकी डिपेंडेंसी है, उनको क्या नाम है एडवर्टाइजमेंट चाहिए होती हैं, उन्हें कंपनी से यानी कि रेवेन्यू जनरेट करना होता है, अदरवाइज वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकते। इसलिए उसने कहा कि मीडिया डिपेंड ऑन आउटसाइड सोर्सेस, एडवर्टाइजर्स टू मेक अ प्रॉफिट। उन्हें एडवर्टाइजर चाहिए होते हैं क्योंकि एडवर्टाइजर्स ही हैं जहाँ से मीडिया जो उनसे अपना प्रॉफिट जनरेट करते हैं। एडवर्टाइजर एडवर्टाइज करते हैं, उसके अगेंस्ट वो उसकी एक पेमेंट करते हैं और इस तरह जो उनसे मीडिया जो उनसे वो रेवेन्यू अपना जनरेट करता है। उसके अलावा कंटेंट, इसके अलावा कंटेंट टू फिल टाइम एंड स्पेस, टीवी एंड रेडियो प्रोग्रामिंग, न्यूज़पेपर, न्यूज़ एंड फीचर्स। अब देखें ये तो हो नहीं सकता है कि कोई भी मीडिया वो सारा दिन एड चलाता रहे। अब उसके लिए क्या है कि अगर कोई टेलीविजन प्रोग्राम है जब उसके पास एड होंगे डेफिनेटली दे विल रन द एड, लेकिन जब एड नहीं होंगे तो उन्होंने उस गैप को भी फिल करना है। उसके लिए फिर वो डिफरेंट प्रोग्राम जो से हैं, आपके यहाँ पर ड्रामाज आते हैं, मूवीज़ आती हैं, कॉन्सर्ट्स आते हैं, लाइव शोज आते हैं, तो ये सारा क्या है कि वो जो आपका जो गैप्स होते हैं बीच में उसको फिल करने के लिए टीवी एंड रेडियो जो से हैं उनको प्रोग्राम्स की ज़रूरत होती है, उसके लिए हमने वर्ड यूज़ किया कंटेंट। सिमिलरली जो न्यूज़पेपर होते हैं इनको न्यूज़ चाहिए होती है, इनको फीचर्स चाहिए होते हैं, इनको आर्टिकल्स चाहिए होते हैं ताकि वो अपने न्यूज़पेपर को कंप्लीट कर सकें। अच्छा इसके अलावा आपको एक एग्जांपल देनी थी, अल्टीमेट फॉर्म ऑफ इंटीग्रेशन, लेट्स टेक द एग्जांपल ऑफ डिज्नी। अब देखिए हम ये कह रहे हैं कि जी इंटीग्रेशन होनी चाहिए, इंटीग्रेशन होनी चाहिए, और मैंने कोशिश की है कि आपको डिफरेंट तरीकों से ये चीज़ एक्सप्लेन की जाए कि जब हम इंटीग्रेशन की बात करते हैं तो इंटीग्रेशन से हमारी क्या मुराद है। जैसे अगर हम IMC की बात करते हैं, इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन, तो इसमें हम ये कहते हैं कि आप अपने जितने भी कम्युनिकेशन चैनल्स हैं उनको इंटीग्रेट करें, एंड ऑल द कम्युनिकेशन चैनल्स दे आर ब्रॉडकास्टिंग, दे आर सेंडिंग द सेम मैसेज। इफ यू आर डिलीवरिंग द सेम मैसेज नेचुरली इट हैज़ अ वेरी गुड इम्पैक्ट ऑन योर कंज्यूमर एंड दे आर एबल टू अंडरस्टैंड योर मैसेज। अब इसी को हम एक प्रैक्टिकल साइड पे देखते हैं कि जैसे डिज्नी है, अब डिज्नी जो उनसे एक पूरा ग्रुप है, इनकी बहुत सारी प्रोडक्ट हैं, डाइवर्सिफाइड फील्ड में काम भी कर रहे हैं। आए देखते हैं कि डिज्नी का जो स्टोर लोगो है, जो डिज्नी की स्टोर्स हैं उसके ऊपर उनका जो लोगो है वो कुछ इस किस्म का है, डिज्नी स्टोर। फिर उसके बाद इन्होंने डिज्नी वर्ल्ड लोगो जो उनसे है वो इस किस्म का है, वर्ल्ड डिज्नी वर्ल्ड। फिर उसके बाद इनका ABC का जो लोगो है वो ये है। फिर इसके बाद इनका डिज्नी चैनल है जिसका लोगो कुछ इस किस्म का है। उसके बाद ESPN है जिसका लोगो कुछ इस किस्म का है। फिर उसके बाद फॉक्स किड्स लोगो है, ये है। फिर इसके बाद टचस्टोन पिक्चर्स लोगो, वो इस किस्म का है। फिर डिज्नी ऑनलाइन। अब आप ये देखें कि ये इनके डिफरेंट हैं, कुछ इन्होंने एस्टेब्लिश किए, कुछ को इन्होंने एक्वायर किया होगा। तो अब इनके देखें ये जितने भी हैं इन सारों को इन्होंने अंडर डिज्नी ब्रांड जो से है इनको रखा हुआ है, लेकिन इन सब की अपनी अपनी आइडेंटिटी भी है, लेकिन ओवरऑल दे बिलोंग टू द डिज्नी लैंड, डिज्नी ब्रांड। अच्छा इसी तरह जो उनसे है आपका जो थर्ड जो उनसे है गोल्डन ट्रायंगल में आपका जो थर्ड पार्टनर है, थर्ड पार्टनर आपका है कंपनीज। और इससे पहले हमने एजेंसीज और मीडिया को डिस्कस किया, अब हम ये देखना चाह रहे हैं कि कंपनीज से हमारी क्या मुराद है।
जब हम कंपनीज की बात करते हैं तो टू टाइप्स ऑफ मार्केटिंग एफर्ट्स हमें डिस्कस करने पड़ते हैं. एक जो अंसर है आपका बी टू बी है, जिसको हम कहते हैं बिजनेस टू बिजनेस. दूसरे को हम कहते हैं बी टू सी, बिजनेस टू कंज्यूमर. और इसकी जो बहुत सिंपल डेफिनेशन है जो हमें पहले भी डिस्कस की थी, अगेन मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ, वो ये है कि जब आप कोई बी प्रोडक्ट फर्दर रीसेल के लिए आप अगर उसको खरीद रहे हैं या एक्वायर कर रहे हैं, तो दैट मीन्स कि यू आर इन्वॉल्व बिजनेस टू बिजनेस टाइप ऑफ मार्केटिंग एफर्ट, कि वेयर एक्चुअली यू आर नॉट टेकिंग द प्रोडक्ट फॉर योर पर्सनल यूज, बट यू वॉन्ट टू सेल टू एन अदर पर्सन और कंज्यूमर. बी टू सी क्या होता है, बिजनेस टू कंज्यूमर, के वेयर एक्चुअली यू आर सेलिंग डायरेक्टली टू अ कंज्यूमर, कि हु विल अल्टीमेट यूज द प्रोडक्ट एंड ही विल नॉट रीसेल द प्रोडक्ट. सो दिस इज बी टू बी एंड बी टू सी मार्केटिंग एफर्ट्स. अब यहां पर यह भी बात है कि नॉट नेसेसरली कि हर कंपनी जो सी है जी वो बी टू बी या बी टू सी दोनों में से कोई एक काम करे. बास कंपनीज ऐसी भी हैं कि जो बी टू बी एंड बी टू सी दोनों आस्पेक्ट्स पे काम कर रही होती हैं. और यहाँ पर जो सर उन्होंने एक एग्जांपल जो दिए, दैट इज नाइकीज एंड नाइकी का, वो ये कह रहे हैं कि नाइकीज रिलेशनशिप विद शू रिटेलर्स लाइक फुट लॉकर. अब बी टू बी क्या है कि हमें पता है कि नाइकी के सो मैनी प्रोडक्ट्स दैट आर अवेलेबल ऑन द नाइकी स्टोर एंड एज अ कंज्यूमर यू कैन गो एंड बाई देम. लेकिन नाइकीज के अलावा बी टू बी भी कर रहा है, यानी बिजनेस टू बिजनेस. बिजनेस टू बिजनेस में वो क्या कर रहा है कि वो एक क्या नाम और ब्रांड है विद द नेम ऑफ फुट लॉकर, वो उनको अपने शूज जो है वो प्रोवाइड करता है और वो एज ए रिटेलर उसको सेल करते हैं अल्टीमेट कंज्यूमर्स को. बी टू सी नाइकी टाउन स्टोर सेलिंग शूज डायरेक्टली टू कंज्यूमर्स, जैसे इवन हमारे पाकिस्तान में भी नाइकी के स्टोर्स हैं और वहाँ पर उनकी प्रोडक्ट अवेलेबल हैं. और कोई एन इंडिविजुअल ही कैन एंटर, ही कैन बाय देयर प्रोडक्ट एंड इट्स अवेलेबल फॉर द कंज्यूमर्स. अच्छा, इसी तरह यहाँ पर आपको ये भी एक चीज़ बतानी थी, जब हम ऑर्गेनाइजेशंस की बात करते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस में भी दो तरह की हायरार्की होती है. एक को हम कहते हैं एग्जांपल्स ऑफ सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल और एक होती है डिसेंट्रलाइज्ड कंट्रोल. सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल में क्या है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं, उसके बाद कोई सीईओ या प्रेसिडेंट होगा, और उसके बाद अगर आप देखें कि देर आर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स आर देयर, प्रोडक्शन और ऑपरेशंस हैं, फाइनेंस हैं, रिसर्च एंड डिवेलपमेंट हैं, मार्केटिंग एंड सेल्स हैं, डिस्ट्रीब्यूशन है, ह्यूमन रिसोर्सेज, और उसके बाद नीचे आपके अगर मार्केटिंग एंड सेल्स को देखें फिर उसमें फर्दर आपके सब डिवीजन है, दैट इज मार्केटिंग रिसर्च एडवर्टाइजिंग सेल्स, और एडवर्टाइजिंग अंदर फिर एक आपकी मार्केटिंग सर्विसेज है. अब देखें जो यहाँ पे बात समझने की है कि ये जो सी है, ये है आपकी सेंट्रलाइज कंट्रोल. सेंट्रलाइज कंट्रोल मीन्स कि एवरी बॉडी इज रिपोर्टिंग टू दिस पर्सन एंड ही इज रिपोर्टिंग डायरेक्टली टू द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स. सो इफ यू फाइंड एन ऑर्गेनाइजेशन कि वेयर देर इज वन पर्सन एंड ऑल द मैनेजर्स एंड डिपार्टमेंट्स आर रिपोर्टिंग टू हिम, यू कैन से कि दिस इज अ सेंट्रलाइज्ड हायरार्की और स्ट्रक्चर. अच्छा, इसके मुकाबले में आपका जो दूसरा जो से एक आता है, दैट इज डिसेंट्रलाइज्ड कंट्रोल. डिसेंट्रलाइज्ड कंट्रोल में क्या है कि आपने जो आपके डिपार्टमेंट हेड होते हैं उनको कुछ ना कुछ इंडिपेंडेंस दी हुई होती है, एंड दे आर लुकिंग आफ्टर द मैटर्स एंड अफेयर्स ऑफ देयर डिपार्टमेंट्स एंड दे कैन टेक इंडिपेंडेंट डिसीजन टू सम एक्सटेंट. अब इसमें देखें आपका सीईओ और प्रेसिडेंट है, और उसके बाद एक बीच में पब्लिक रिलेशंस का बंदा है, उसके बाद अगेन आपके फाइनेंस हैं, प्रोडक्शन और ऑपरेशंस, सेल्स हैं, मार्केटिंग है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट है, ह्यूमन रिसोर्सेज है. अब अगर उसमें हम मार्केटिंग को देखते हैं, देखिए मार्केटिंग में क्या है कि ये ब्रांड प्रोडक्ट मैनेजमेंट है, ये मार्केटिंग सर्विसेज है.
अब जो ब्रांड प्रोडक्ट मैनेजमेंट जो है उसके अंडर, यानी कि ब्रांड ए मैनेजर, ब्रांड बी मैनेजर, ब्रांड सी मैनेजर, उसके बाद उसका असिस्टेंट मैनेजर है, ब्रांड बी का असिस्टेंट मैनेजर, ब्रांड सी का असिस्टेंट मैनेजर है। अब ये सारे जो से हैं ये ठीक है रिपोर्ट कर रहे हैं और ये जो से इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। इस तरह अगर मार्केटिंग सर्विसेज में इसमें पैकेजिंग है, कोलेटरल है, मार्केटिंग रिसर्च है, फिर इसके नीचे होता है मर्चेंडाइजिंग है, इवेंट्स हैं, पब्लिसिटी है, सेल्स प्रमोशन है, और ये जो है इसको कोलेटरल को कर रहे हैं, ये जो है इसको कर रहे हैं, और ये यहाँ पर ही इज रिस्पॉन्सिबल। नो डाउट कि टू रन एनी ऑर्गेनाइजेशन स्मूथली और मोर एक्यूरेटली यू नीड अ कोऑर्डिनेशन। तो उस कोऑर्डिनेशन में ये है कि ये ठीक है, ये यहाँ पे रिपोर्ट कर रहे हैं, मार्केटिंग वाला ऊपर इसको इन्फॉर्म कर रहे हैं, लेकिन ये यहाँ पर अपने इंडिपेंडेंट डिसीजन ले रहे हैं। ये नहीं है कि ये जो है डायरेक्टली इसको रिपोर्ट कर रहा है, ये डायरेक्टली उसको रिपोर्ट कर रहे हैं। इनके आगे इनकी डिसेंट्रलाइजेशन है, इनको अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई इशू है, यहाँ से सॉल्व हो जाएगा, यहाँ से नहीं होगा यहाँ पे हो जाएगा, और अगर यहाँ से नहीं हो रहा तो यहाँ पर हो जाएगा। ये नहीं है कि एवरी बॉडी इज डायरेक्टली गोइंग, इसका काम है इनको मैनेज करना और इनका काम जो है इन दोनों को मैनेज करना, एंड दे आर इंडिपेंडेंट इन टेकिंग देयर डिसीजन टू सम एक्सटेंट। सो वी हैव टू टाइप्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, वन इज सेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन एंड अदर इज डिसेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस एजेंसी, मीडिया, कंपनी, कंपनसेशन, एंड हेयर वी विल डिस्कस कि हाउ एजेंसी, मीडिया एंड कंपनी शेयर देयर कमीशंस और कंपनसेशन विद ईच अदर। कमीशन अ पेमेंट दैट रिप्रेजेंट्स अ परसेंटेज ऑफ ए क्लाइंट्स टोटल मीडिया स्पेंडिंग। हम सबको मालूम है कि कमीशन जो है वो बेसिकली क्या होता है। कमीशन जो है एक ऐसी पेमेंट है कि जब कोई भी ट्रांजेक्शन होती है बिटवीन टू पार्टीज, उसके बाद एक पार्टी जो सी है वो एग्री कर लेती है कि कितनी परसेंट ऑफ द ट्रांजेक्शन जो है दूसरी पार्टी को पे किया जाएगा। अब ये जो परसेंटेज होती है दिस इज एक्चुअली कमीशन। और यहाँ पर भी इन्होंने डेफिनेशन में भी यही चीज़ मेंशन की हुई है, अ पेमेंट दैट रिप्रेजेंट अ परसेंटेज ऑफ ए क्लाइंट्स टोटल मीडिया स्पेंडिंग, के जब कोई भी क्लाइंट, हमारे इस केस में मीडिया प्लानिंग में जब एक क्लाइंट कोई भी स्पेंडिंग करता है तो उस स्पेंडिंग की एक खास परसेंटेज जो है वो पे की जाती है एजेंसी को इन द फॉर्म ऑफ ए कमीशन। अब यही चीज जो सी मैं अभी आपको जो एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा था, अब मैं आपको यही चीज एक एग्जांपल के थ्रू आपको एक्सप्लेन करूंगा, और रीजन ये है कि आप समझ जाएं कि एजेंसी, मीडिया, कंपनी, कंपनसेशन क्या होता है, और इसमें और इन तीनों पार्टीज जो सी हैं आप इसमें इस चीज को कैसे सेटल करती हैं। लेट्स से कॉस्ट ऑफ मीडिया एडवर्टाइजिंग जो है वो रुपीस 5 मिलियन है, और उसके बाद जो है आपकी जो अमाउंट एजेंसी बिल्स टू क्लाइंट। अब जो एडवर्टाइजिंग एजेंसी है जब वो बिल करेगी क्लाइंट को तो वो भी इसी ही अमाउंट का, यानी कि 5 मिलियन का बिल करेगी अपने क्लाइंट को, उस कंपनी को जिसने के एडवर्टाइजमेंट की है। अब उसके बाद ये है कि अमाउंट एजेंसी पेज मीडिया, जब वो क्लाइंट जो है वो एडवर्टाइजिंग एजेंसी को पेमेंट करेगा तो नेचुरली जब उन्होंने अगर 5 मिलियन की है, उन्होंने इनवॉइस जनरेट की है, तो वो जो ऑर्गेनाइजेशन है ही विल पे दी 5 मिलियन अमाउंट। लेकिन जो 5 मिलियन के जो अमाउंट है इसमें तो सब कुछ शामिल है, उसने जो भी एडवर्टाइजिंग की है, उसने जो भी अपनी कंपेन रन की है, ये तो उसकी टोटल वैल्यू है, और ये सारे के सारे पैसे जो उनसे हैं ये जो उनसे एजेंसी को तो मिल नहीं सकते। अब एजेंसी इसमें से क्या करेगी कि एजेंसी जो उनसे है उसमें से अपना जो कमीशन है वो डिडक्ट करेगी एट द रेट ऑफ लेट्स से 15%। अब वो क्या करेंगे, अमाउंट एजेंसी पेज मीडिया, कि वो एजेंसी जो सी है जो मीडिया को पेमेंट करेगी ऑन बिहाफ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन और कस्टमर दैट इज 4.25 मिलियन।
एंड दैट इज अप्रोक्सीमेटली 85%, ठीक है, ये 85% बनता है, और रिमेनिंग जो 15% जो है वो जो है एजेंसी जो है अपने पास रख लेगी. सो अमाउंट एजेंसी कीप्स इज इक्वल टू ₹750,000, दैट इज 15% ऑफ द स्पेंडिंग ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. और यही चीज जो सी है, कमीशन जो है कितना मिला एडवर्टाइजिंग एजेंसीज को, ₹750,000. तो ये एक बड़ा सिंपल सा है. अब नॉट नेसेसरली कि जी वो 15% कमीशन पे काम कर रहे हैं या इससे कम है या ज्यादा है, ये देखें, ये एक एग्रीमेंट होता है बिटवीन कस्टमर एंड एडवर्टाइजिंग एजेंसी, और क्या डिसाइड करते हैं, क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं. लेकिन रिगार्डलेस के परसेंटेज क्या है कमीशन की, लेकिन जी दो मैकेनिज्म जो है टू कंपनसेट दीज थ्री प्लेयर्स इज द सेम. अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ भी आपके साथ शेयर कर लूँ. ये तो मैंने कहा है कि जी अगर आप क्या नाम है एजेंसी जो से उसको कर रही है और क्लाइंट ने जो से एजेंसी को पे किया और एजेंसी ने जो से अपना अमाउंट रिटर्न करके बाकी पेमेंट जो सी मीडिया को रिलीज कर, अगर क्या नाम है ऑर्गेनाइजेशन डायरेक्टली भी मीडिया को अगर पे कर देती है, तो देन मीडिया जो है उसमें से एजेंसी कमीशन जो है वो एजेंसी को रिलीज करता है, और जो उनका अपना जो है पेमेंट बनती है सिर्फ वो उसी ही को होल्ड करेगा. सो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि क्लाइंट जो है वो एडवर्टाइजिंग एजेंसी को पे कर रहा है या मीडिया को पे कर रहा है, क्योंकि एजेंसी का जो कमीशन है वो चाहे क्लाइंट पे करे या मीडिया उसमें से अपने डिडक्शन करके बाकी जो उनका कमीशन है उनको रिलीज कर दे. सो दिस इज द वे, दैट इज द मोस्ट कॉमन वे कि हाउ एजेंसी मीडिया एंड कंपनी कंपनसेट ईच अदर सर्विसेज. अच्छा, अनदर इंटरेस्टिंग थिंग इज आईएमसी प्लानिंग स्टार्ट एट जीरो. दिस इज वेरी स्ट्रॉन्गली रिकमेंडेड कि आपकी जो इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन प्लानिंग है वो हमेशा जीरो से स्टार्ट होनी चाहिए. अब जारी बात है कि एकदम आपको समझ नहीं आएगी कि जीरो से क्या मुराद है, तो हेयर जीरो बेस्ड प्लानिंग हम टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं. अ प्रोसेस दैट डिटरमिन्स ऑब्जेक्टिव्स एंड स्ट्रेटजीज बेस्ड ऑन करंट ब्रांड और मार्केट प्रेस कंडीशंस. जीरो बेस्ड प्लानिंग ये होती है कि देखें, हम लोग अक्सर ये गलती करते हैं कि कोई पहले से बना हुआ प्लान है, कोई पहले से इंफॉर्मेशन हमारे पास है, उसकी बेस पर हम प्लानिंग कर लेते हैं. यहाँ पर इसी चीज़ को, यानी फ्रॉम प्लानिंग पॉइंट ऑफ व्यू से इसी चीज़ को यानी कि समझाने के लिए, इसी यानी कि जो रिस्क फैक्टर है उसको मिनिमाइज करने के लिए ये कहा जाता है कि व्हेन एवर यू स्टार्ट योर प्लानिंग, स्टार्ट फ्रॉम जीरो. और जीरो बेस्ड प्लानिंग क्या है कि यू विल कलेक्ट द मोस्ट अपडेटेड लेटेस्ट इंफॉर्मेशन फ्रॉम द मार्केट, इवन इफ यू हैव इंफॉर्मेशन विद यू, बट डोंट मेक प्लान ऑन इट, बिकॉज द इंफॉर्मेशन यू हैव it's not the updated information, it's naturally it collected sometimes ago. देखिए, अगर आपके पास कोई इंफॉर्मेशन है और वो लास्ट ईयर की इंफॉर्मेशन है, तो इसका मतलब है कि वो एक साल तो कम से कम पुरानी, क्योंकि एक साल पहले तो आपने उसको यूज किया और उसको कलेक्ट कब किया था, वो साल हो सकता है एक साल पहले आपने कलेक्ट किया. तो अगर आप लास्ट ईयर की इंफॉर्मेशन की बेस पे कोई भी प्लानिंग करेंगे, तो नंबर वन मिस्टेक दैट यू आर डूइंग इज कि यू आर यूजिंग अ डेटा दैट इज अप्रोक्सीमेटली 2 years ओल्ड. तो आपके पास जो इंफॉर्मेशन ही है वो ही 2 साल पुरानी है, और उसकी बेस पे आप क्या नाम है नेक्स्ट ईयर की प्लानिंग कर रहे हैं. तो इसका मतलब है कि आपका एज फार एज द इंफॉर्मेशन इज कंसर्न यू हैव अ 3 years गैप. और जब आप 3 साल पुरानी इंफॉर्मेशन को यूज करेंगे, तो हो सकता है कि आप उसमें कोई ब्लंडर कर दें, या वो जो आपकी जो प्लान जो से हैं वो इतने एक्यूरेट ना हो, इतने अपडेटेड ना हो, क्योंकि वो बेस कर रहे हैं एक पुरानी इंफॉर्मेशन के ऊपर.
इसलिए हम ये कहते हैं कि जब भी आप प्लान करें, आप जीरो बेस प्लानिंग से स्टार्ट करें, आप सारी चीज़ें जो सी हैं लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करें, क्योंकि अगर आपकी इन्फॉर्मेशन जो सी है वो लेटेस्ट नहीं होगी, करंट सर्कमस्टांसेस पर बेस नहीं कर रही होगी, और उस पे बेसिस पे आप कोई भी स्ट्रेटजी बनाएंगे तो मे बी इट विल नॉट बी एज इफेक्टिव एज वी कैन एक्सपेक्टिंग फ्रॉम अ स्ट्रेटजी। टेस्ट फ्रॉम द रियल वर्ल्ड, यानी कि आपको एक रियलिटी की हम एक बात शेयर करते हैं। इन द रियल वर्ल्ड मैनी ऑर्गेनाइजेशंस पे लिप सर्विस टू जीरो बेस प्लानिंग और इग्नोर इट कम्प्लीटली। अब बेशक मैं भी आपसे कह रहा हूँ, इवन इन रियलिटी जो ऑर्गेनाइजेशंस जो सी होती हैं, लिप सर्विस की हम टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, जहाँ पर लोग किसी भी बात को यानी कि कहते तो हैं लेकिन उस पर अमल नहीं करते, कि दे जस्ट से दे जस्ट स्पीक बट एक्चुअली डोंट अडॉप्ट डोंट रियलाइज द इम्पोर्टेंस एंड इवन दे डू नॉट इन्वॉल्व इट इन टू देयर प्लानिंग। तो यहाँ पर भी यही वो कह रहे हैं कि जो जीरो बेस्ड प्लानिंग है, हम उसको यानी कि कहते तो हैं, सुनते तो हैं, लेकिन हम उस पर कोई इतना कोई खातिर ख्वाह उस पर हम कोई अहमियत नहीं देते। वाई इट इज़ ह्यूमन नेचर, कि हम क्यों ये करते हैं, तो उसका जवाब ये कि इट्स अ ह्यूमन नेचर। इट इज़ सिंपली मच इजियर एंड लेस टाइम कंज्यूमिंग टू फाइंड लास्ट ईयर्स प्लान, डस्ट इट ऑफ, मेक अ फ्यू माइनर चेंजेस एंड प्रेजेंट इट एज अ न्यू प्लान। अब उसने देखें बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात की है, और ये जो बात उसने की है ये बेस भी कर रही है रियलिटी पे। वो कहते हैं कि पहली बात तो ये है कि हम क्यों नहीं यानी कि एफर्ट्स करते हैं हम नई चीज़ों पर, जाते हैं कह के ये एक ह्यूमन नेचर है। वो जैसे कहते हैं ना, वो हम उर्दू में भी कहते हैं कि इंसान बुनियादी तौर पर कमजोर है। हम सारे इजी वे फाइंड करते हैं कि यार क्या नाम है, आसानी से कैसे काम हो जाए, बैठे बैठे काम कैसे हो जाए, बगैर कुछ किए हम कुछ हासिल कर लें, मेहनत ना करनी पड़े। तो वो ये कहते हैं कि यही जो ह्यूमन यानी कि नेचर है, यही जो उनसे ऑर्गेनाइजेशन में भी इसकी रिफ्लेक्शन आती है, कि वो क्या करते हैं, कहते हैं यार कौन अब नई इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा है, लेटेस्ट है, बस जो लास्ट ईयर का प्लान है उसको उठाओ, उसी में चेंजेस करो, अगर दो है तब उसको चार कर दो, चार है तब उसको आठ कर दो, ठीक है। और उसी अब जब आप ये ब्लंडर्स कर रहे होंगे कि जब आप पुरानी इन्फॉर्मेशन को यूज़ करके आप उसके लिए फ्यूचर्स के लिए एक प्लान बना रहे होंगे, तो नेचुरली जब आपका डेटा ही सही नहीं है, आपके पास इन्फॉर्मेशन ही करेक्ट नहीं है, आपके पास इन्फॉर्मेशन, यू डोंट हैव द इन्फॉर्मेशन इन मोस्ट अपडेटेड फॉर्म एंड यू आर मेकिंग अ प्लान ऑन दैट इन्फॉर्मेशन, सो व्हाट विल हैपन, नेचुरली एनीथिंग गोज रॉन्ग, कोई भी ब्लंडर हो सकता है, कोई भी मिस्टेक हो सकती है। तो यहाँ पर भी जो है, यहाँ पर क्या है, देर इज ओनली वन प्रॉब्लम। अब वो आपको एक चीज़ समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जब आप पुरानी इन्फॉर्मेशन को यूज़ करते हैं या ओल्ड डेटा को यूज़ करते हैं तो उसमें प्रॉब्लम्स क्या आते हैं, इश्यूज़ क्या आते हैं। वो कह रहे हैं कि देर इज ओनली वन प्रॉब्लम, लास्ट ईयर्स स्कॉर्स मे नो लॉन्गर अप्लाई। वो कहते हैं कि सपोज अगर आपने लास्ट ईयर प्लान बनाया था, उसमें आपने एक टूल है स्कॉट एनालिसिस, जिसमें आप अपनी यानी कि स्ट्रेंथ, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स को एवेल्यूएट करते हैं। तो आपका क्या ख्याल है कि जो आपकी स्ट्रेंथ, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स आज से 2 या 3 साल पहले थे, आज भी वही है? देखिए दुनिया कितनी तेज़ी से चेंज हो रही है, हर दिन जो से हम नई बातें सुनते हैं, एवरी डे वी आर सीइंग सो मैनी इकोनॉमिकल, टेक्नोलॉजिकल, सोशल, कल्चरल चेंजेस, कंट्रीज के जो हैं जो मैप्स जो से वो चेंज हो रहे हैं, कंट्रीज के इंटरेस्ट जो से वो चेंज हो रहे हैं, गवर्नमेंट्स चेंज हो रही हैं, रूल्स रेगुलेशंस चेंज हो रहे हैं, प्रोसीजर्स चेंज हो रहे हैं, न्यू इन्वेंशंस आ रही हैं, न्यू प्रोडक्ट्स आ रही हैं। तो ये कैसे मुमकिन है कि आप अगर 2-3 साल पहले वाले ही स्पॉट एनालिसिस को अब अपने नए प्लान में भी अगर आप उसी को यूज़ कर रहे हैं, अगर ऐसी बात है तो फिर हमें क्या ज़रूरत है कि नई नई रिसर्च करने की, ये सारा ठीक है एक दफ़ा कर ली और उसी को हम यूज़ करते रहे। तो वो क्या है कि वो यही कह रहे हैं कि एज ए रिजल्ट द न्यू प्लान मे बी एड्रेसिंग ओल्ड इश्यूज़ एंड वेस्टिंग मार्केटिंग डॉलर्स। अब आपने अगर पुराना डेटा उठा लिया है, अपने पुराना स्कॉट एनालिसिस को उठा लिया है और उसी ही को लेकर आप एक नया प्लान बना रहे हैं, तो
what actually you are doing? You are making a blunder. You are making a building on weak basis. और फिर क्या होगा कि आपके results वैसे नहीं आएंगे. जब results वैसे नहीं आएंगे तो naturally you will suffer in term of revenue, in term of reputation, in term of organization standing. और वो ये कह रहे हैं कि वो इसीलिए आपको जो emphasize किया जा रहा है zero based planning का, वो यही है कि ठीक है, it's a tough job, difficult ज़रूर है, लेकिन it will pay you back. Otherwise, if you are not going and you are using the same old stuff, पिछले साल के plan को छोटी सी modification के साथ, यानी कि 2012 था, 2013 लिख दिया, 2013 था, 2014 लिख दिया, तो what actually you are doing? You are just wasting your time and money, and it will not give you the desired result that you are anticipating from a professional plan. Reasons for IMC planning. अब ये कि क्यों हम इतना एम्फेसाइज करते हैं कि जी आप इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन की प्लानिंग करें. द फर्स्ट वन इज प्रोवाइड्स अ रैशनल प्रोसेस. देखिए, जब हम कोई भी प्लानिंग करते हैं तो वो आपको एक रीजनिंग देता है, एक रैशनल देता है, एक आपको लॉजिकल रोज आपको सामने एक पिक्चर आती है कि जी ये चीज़ जो है ये क्यों है, कैसे है और कैसे करनी है, और इसके बाद हमने क्या करना है, इसके बाद हमने क्या करना है, और ये सारी चीज़ें जो है आपस में कैसे इंटरलिंक है. तो यही बात उसने कही है कि जो फर्स्ट रीज़न है कि हम क्यों IMC प्लानिंग पर जाते हैं, उसकी जो फर्स्ट रीज़न है वो यही है, provides a rational process. उसके बाद सेकेंड जो है informs everyone of expectations. देखिए, अगर आप कोई प्लान नहीं बनाएंगे स्पेशली फ्रॉम द ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू, तो आपके जो ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंट लोग जो काम कर रहे हैं उनको कैसे पता चलेगा कि आपके जो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, आपकी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं. देखिए, सारे लोग काम कर रहे हैं बगैर किसी प्लान के, मालूम ही नहीं कि आपके डायरेक्शन क्या है, आपने कहाँ पर जाना है, आपने कहाँ पर पहुँचना है. तो जब हम कोई भी प्लान करते हैं, क्योंकि वो एक डॉक्यूमेंट होता है जिसमें हर चीज़ लिखी जाती है कि हम ये करेंगे और ये करेंगे, ये काम इस तरह करना है, ये काम इस तरह करना है, ये काम इस तरह करना है, ये काम इस टाइम पर होगा और ये काम इस टाइम पर होगा, जब ये होगा तो उसके बाद ये होगा, तो उसमें क्या है कि एवरीबॉडी नोस कि इन विच डायरेक्शन वी हैव टू मूव एंड व्हाट एक्सपेक्टेशंस वी हैव. तो अगर आपकी कोई प्लान ही नहीं होगा, आपकी कोई प्लानिंग ही नहीं है, उसके बाद आप जितने मर्जी लोग रख लें तो फिर ये है कि ना तो उनकी कोई डायरेक्शंस होंगी, ना उनकी कोई कंट्रीब्यूशंस होंगी, ना उनके कोई एफर्ट्स होंगे और ना ही उनके कोई रिजल्ट्स आएंगे. तो सेकंड जो रीजंस हैं कि व्हाई वी हैव द IMC प्लानिंग, उसकी रीजंस ये है कि इन्फॉर्म एवरी वन ऑफ एक्सपेक्टेशंस के यार हम क्या अचीव करना चाह रहे हैं, हमारा क्या मकसद है. प्लान ही नहीं होगा तो आप क्या करना चाहेंगे. उसके बाद एक और जो सी चीज़ है, इंश्योर दैट द प्रोग्राम इज इंटीग्रेटेड. देखिए, जब आप प्लान करते हैं तो उस प्लान में सिर्फ ये नहीं होता कि हमने ये करना है ये करना है, बल्कि आप बहुत सारी चीज़ों को आप लिंक कर रहे होते हैं, आप बता रहे होते हैं कि दैट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दैट डिपार्टमेंट और सो एंड सो पर्सन इज वर्किंग, ये इनका काम है, ये इनका काम है, ये इनका काम है, और इनके दरमियान कोऑर्डिनेशन इस तरह होगी, और उसके लिए फिर आप कुछ असाइन करते हैं, कुछ वर्कआउट करते हैं डिफरेंट. तो ये है कि आपकी जो प्लानिंग जो सी है वो आपको मेक श्योर करती है कि योर प्रोग्राम इज़ इंटीग्रेटेड. ये नहीं है कि कोई कुछ कर रहा है प्रोडक्शन, अपने तौर प्रोडक्शन कर रहा है, सेल्स मार्केटिंग जो सी अपने हिसाब से मार्केटिंग कर रही है, फाइनेंस वालों को पता ही नहीं है कि प्रोडक्शन कितनी होनी है और मार्केटिंग वाले किस प्राइस पे सेल करेंगे, क्या उसकी रेवेन्यू जनरेट होगा. या आप IMC की अगर बात करें, आपको पता ही नहीं है कि मार्केटिंग के लोग क्या कह रहे हैं, आपकी कॉर्पोरेट आपकी मैनेजमेंट क्या कह रही है, आपके PR के लोग क्या कह रहे हैं, आपके जो क्या नाम है टेलीविजन पे ऐड जा रहे हैं उसमें आप क्या कह रहे हैं, प्रिंट मीडिया में जो आ रहे हैं उसमें आपका क्या मैसेज है, वेबसाइट जो सी आपके उस पर क्या डिस्प्ले हो रहा है. तो बाज़ औक़ात यही होता है कि बाज़ कंपनीज के साथ कि अगर आप उनके डिफरेंट आप कम्युनिकेशंस को देखें तो यू विल बी सरप्राइज कि देर आर डिफरेंट मैसेजेस आर अपीयरिंग.
एंड समटाइम्स उसमें जो है कोई आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं होती। तो जब हम आईएमसी प्लानिंग की बात करते हैं तो उसमें जो सबसे प्लस पॉइंट हमें ये मिलता है कि हमारी जितनी भी कम्युनिकेशन जो है इसके दरमियान एक इंटीग्रेशन आ जाती है। उसके बाद एक और जो है आपकी जो रीजंस हैं, हेल्प्स आइडेंटिफाई बजट। देखिए जब आप प्लान करते हैं आपको मालूम होता है कि आप क्या करना चाह रहे हैं, आपके एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, चीज़ों को आप इंटीग्रेट कर रहे होते हैं, तो साथ आपको ये भी पता चल जाता है कि अब इसके जो एक्सपेंडिचर्स हैं वो क्या आएंगे, आपकी कॉस्ट क्या है और उस कॉस्ट के अगेंस्ट आपको कितने बजट्स चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट जोन से दैट इज क्रिएट्स अ बेंच फॉर मेजरिंग रिजल्ट्स। देखिए जब भी हम प्लानिंग की बात करते हैं, हमने नंबर ऑफ टाइम डिस्कस किया कि पहले आपकी एक प्लानिंग स्टेज होती है, उसके बाद आपकी इम्प्लीमेंटेशन स्टेज होती है, उसके बाद आपने मीनिंग इवेल्युएशन करनी होती है, कंट्रोल एंड इवेल्युएशन का मैकेनिज्म होता है। यहाँ पर भी ये है कि जब आप आईएमसी प्लानिंग रीजनिंग की बात करेंगे तो उस रीजंस में जो है एक ये है कि क्रिएट्स बेंच फॉर मेजरिंग रिजल्ट्स। आपने जो भी अपने ऑब्जेक्टिव डिफाइन किए हैं उसके साथ आप ये भी करेंगे कि इन ऑब्जेक्टिव्स को हमने कैसे मेजर करने हैं। आपने जो भी बेंचमार्क आपने डिफाइन किए थे तो फाइनली आप उसको मेजर कर सकते हैं। अब होगा क्या कि जब आप अपनी वो बेंचमार्क को मेजर करेंगे देन यू आर एबल टू नो कि एक्चुअली एज फार एज द ऑर्गेनाइजेशन इज कंसर्न तो आप कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं। अगर तो आपके बेंचमार्क जो से हैं वो मीट हो रहे हैं दैट मीन्स कि यू आर परफॉर्मिंग वेल, लेकिन अगर कहीं पर आपके जो बेंचमार्क आपने सेट किए थे वो आप अचीव नहीं कर सके देन देर इज़ अ वेरी बिग क्वेश्चन मार्क इज देयर एंड यू हैव टू थिंक अबाउट कि वाई यू आर अनएबल टू अचीव यूअर डिज़ायर ऑब्जेक्टिवस गोल्स और बेंच मार्क। तो ये जो है ये आपके यानी कि कुछ रीजन्स हैं कि जिसकी वजह से हम लोग ये एम्फेसाइज करते हैं, हम ये चाहते हैं कि जब आप आई एम सी करें तो उसको प्लानिंग करें और उसका बाकायदा उसका प्लान बनाएँ। क्योंकि अगर आप प्लान नहीं करेंगे और प्लान के मुताबिक ये कहा जाता है कि अगर आप प्लान नहीं कर रहे तो दैट मीन्स कि यू आर नो वेयर, यू डोंट हैव एनी डायरेक्शंस, यू डोंट नो कि वेयर यू वांट टू गो, हाउ यू वांट टू गो एंड व्हाट यू वांट टू अचीव। तो अगर आपको इन सारे क्वेश्चंस के आंसर्स चाहिए देन यू हैव टू गो फॉर द प्लानिंग। और क्योंकि आज हम आईएमसी प्लानिंग डिस्कस कर रहे हैं तो आपको आईएमसी प्लानिंग पर काम करना चाहिए। अच्छा अब ये है कि वेयर इट फिट्स इन द ऑर्गेनाइजेशन, ये आपकी जो आईएमसी प्लानिंग होती है ये कहाँ पर, लेकिन ये डिफरेंट लेवल्स पर आपकी आती है। एक आपका कॉर्पोरेट लेवल होता है टॉप मैनेजमेंट, बिजनेस प्लान फोकस्ड ऑन द प्रॉफिट्स एंड ब्रांड इक्विटी, यहाँ पर आपका बिजनेस प्लान आता है और दैट इज़ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कॉर्पोरेट लेवल पीपल के हु विल टेक केयर ऑफ द बिजनेस प्लान। और ये आपका मोस्टली फोकस कर रहा होता है आपकी प्रॉफिट्स और ब्रांड इक्विटी और आपकी जो बेसिक जो से क्वेश्चन होते हैं उनको एड्रेस करता है कॉर्पोरेट लेवल पर। फिर डिपार्टमेंट लेवल पर आपके डिपार्टमेंट प्लान होते हैं और उसमें आपके हर डिपार्टमेंट के सेपरेट है, जैसे मार्केटिंग है, ऑपरेशंस हैं, प्रोडक्शन है, ह्यूमन रिसोर्स है, फाइनेंस है, या आपके रिसर्च एंड डेवलपमेंट एंड टेक्नोलॉजिकल कोई अगर है तो हर डिपार्टमेंट जो है वो अपने डिपार्टमेंटल प्लान बनाते हैं, जिनको हम कहते हैं जी ऑपरेशंस प्लान भी कहते हैं। और कंपेरेटिवली ये जो प्लान जो होते हैं ये मोर डिटेल्स में होते हैं एज़ कम्पेयर टू जो आपके कॉर्पोरेट लेवल पर आपके प्लान बनते हैं। कॉर्पोरेट लेवल के प्लान में जो है आपको सर्टन यानी कि वो गाइडलाइंस दी जाती हैं, यहाँ पर जो है आप सारी ऑपरेशनल डिटेल्स जो है उनको मेंशन करते हैं एट डिपार्टमेंट लेवल। फिर एमसी लेवल जो है आपका जो मार्केटिंग कम्युनिकेशन लेवल है उसमें जैसे आईएमसी प्लान आपका आ रहा है एडवर्टाइजिंग पब्लिसिटी सेल्स प्रमोशंस इवेंट्स एंड स्पॉन्सरशिप्स डायरेक्ट रिस्पॉन्स। नेचुरली विद इन मार्केटिंग जब आप फर्दर आईएमसी प्लान पर जाएंगे तो उसमें फिर आपने अपने सारे यानी कि एडवर्टाइजिंग पब्लिसिटी सेल्स प्रमोशंस इवेंट्स एंड स्पॉन्सरशिप और डायरेक्ट रिस्पॉन्स जो है
उसके मतलब आपने डिटेल प्लान्स बनाने हैं। तो ये जो है एक ऑर्गेनाइजेशन में आप देख लेंगे, एक आपका बिजनेस प्लान है, उसके बाद बिजनेस प्लान के बाद आपका डिपार्टमेंट लेवल पे आपका मार्केटिंग प्लान आएगा, मार्केटिंग प्लान के बाद आपके एमसी लेवल पर जो है आईएमसी प्लान आएगा, और ये सारे जो है फर्दर यानी कि उसकी डिटेल्स आती जाएंगी। जैसे आईएमसी प्लान के अंदर हो सकता है कि फिर आपका एडवर्टाइजिंग प्लान सेपरेट हो, पब्लिसिटी प्लान आपका सेपरेट हो, सेल्स प्लान, प्रमोशंस प्लान और फर्दर जो आपके जितने भी कंपोनेंट्स हैं उन सारों के आपने फर्दर डिटेल्स प्लान बनाए हुए हों। अगर आप सपोज आईएमसी प्लानिंग में जो है क्रॉस फंक्शनल टीम्स के साथ डील कर रहे हैं, क्रॉस फंक्शनल टीम्स जो सी हैं वो ये होती हैं कि यहाँ पर आपके डिफरेंट बैकग्राउंड्स और डिपार्टमेंट से लोग जो है एज ए टीम काम कर रहे हो, तो वहाँ पर सम बेसिक प्रिंसिपल्स फॉर मैनेजिंग क्रॉस फंक्शनल टीम्स यानी हम सजेस्ट करते हैं कि वहाँ पर आपको किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। उसमें से सबसे जो इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है कि लॉन्ग टर्म आपका फोकस होना चाहिए। Keep team members in place for an extended period rather than assembling them for ad hoc projects. देखिए अगर जब आप different लोगों को लेकर आ रहे हैं, they have a different background, they don't work with each other before, और वैसे भी उनकी जो background है, जो understanding है वो different है, so they need more time to understand each other. तो वहां पर हम कहते हैं कि जी long term आपका focus होना चाहिए कि आप जो है उन टीम को जो है, ये नहीं है कि जब आपको जरूरत पड़े उनको कंबाइन कर दें, जब नहीं जरूरत उनको ख़त्म कर दें, उन टीम्स को आप चांस दें कि दे विल वर्क क्लोजली विद ईच अदर फॉर सम टाइम। तो अगर वो आपस में मिलकर कुछ अरसा काम करेंगे देन दे आर एबल टू जनरेट सम गुड रिजल्ट, लेकिन अगर आप उनको एडहॉक उस पर करेंगे तो मे बी दे विल नॉट बी एबल टू गिव गुड रिजल्ट्स और रिजल्ट्स एज पर यूर एक्सपेक्टेशंस। फिर एक और होता है कि जो क्रॉस फंक्शनल टीम्स जो होती हैं उनके दरमियान कॉन्स्टेंट कॉन्टैक्ट होना चाहिए। फ्रीक्वेंट मीटिंग्स आर इम्पॉर्टेंट, हाउ एवर मेम्बर्स कैन ऑल्सो कीप इन कॉन्स्टेंट कॉन्टैक्ट वाया ईमेल। देखिए अगर ये लोग रेगुलर बेसिस पर नहीं मिलेंगे, डिस्कशंस नहीं करेंगे, तो मे बी दे आर अनएबल टू अंडरस्टैंड ईच अदर पॉइंट ऑफ व्यू, दे मे नॉट बी कंसंट्रेटेड ऑन द असाइंड टास्क। उसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि एक दूसरे के साथ मिलें, इंटरेक्ट करें, अपने आइडियाज़ शेयर करें और एक दूसरे के आइडियाज़ को समझने की कोशिश करें, और उसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि उनकी रेगुलर मीटिंग्स होनी चाहिए। अगर आप उनकी रेगुलर और फ्रीक्वेंट मीटिंग्स अरेंज नहीं कर सकते तो देन देयर इज़ अनदर गुड वे एंड दिस इज़ पॉसिबल जस्ट बिकॉज ऑफ द टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट इन द फॉर्म ऑफ इंटरनेट। तो आप इंटरनेट यानी वाया ईमेल, स्काइप, वाइबर और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग आप उनको एक फैसिलिटीज दे सकते हैं कि जहां पर वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर सकें और अपने आइडियाज़ को शेयर कर सकें। एक और जो सी आपका है यानी ये इनसाइट अबाउट क्रॉस फंक्शनल टीम्स इज वर्क स्पेस। Assigning a cross-functional team its own workspace helps keep team members informed. देखें cross-functional teams हैं, ये नहीं कि वो अपने अपने डिपार्टमेंट में अपने अपने लोकेशन में बैठे हुए काम कर रहे हैं। आप उनको एक कॉमन वर्क स्पेस जरूर दें कि जहाँ पर वो इकट्ठे काम कर रहे हैं, अंडर वन रूफ, अंडर वन यानी प्रीमिसेस। अगर आप ये कॉमन वर्क स्पेस देंगे तो मे बी उनके दरमियान जो इंटरेक्शन है वो बेहतर हो, अच्छी हो, और उसके जो रिजल्ट्स भी जो हैं वो उसी तरह पॉजिटिव आएंगे और नेचुरली उनकी जो आउटपुट जो है वो इम्प्रूव हो जाएगी। फिर उसके बाद एक और जो यानी कि बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है, दैट इज सपोर्ट फ्रॉम द टॉप। देखिए कोई क्रॉस फंक्शनल टीम या कोई इम्प्लॉय जो है वो अपनी मैक्सिमम आउटपुट नहीं दे सकता कि अनटिल अनलेस टॉप मैनेजमेंट मस्ट सपोर्ट द आइडिया ऑफ क्रॉस फंक्शनल प्लानिंग बाय प्रोवाइडिंग एडिक्वेट रिसोर्सेज। कोई भी टीम जब काम कर रही होती है उसे बहुत सारी सपोर्ट, इंकरेजमेंट और हेल्प की ज़रूरत होती है। ये वर्बल भी हो सकती है, ये मॉनिटरी भी हो सकती है, ये क्या नाम है, द फॉर्म ऑफ इक्विपमेंट भी हो सकती है, ये क्या नाम है, किसी भी तरह
तो आपकी जो है ऑर्गेनाइजेशन की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये है कि आपकी जो टॉप मैनेजमेंट ये है वो क्रॉस फंक्शनल टीम की सर्विसेज को एडमायर करें, उनको रियलाइज़ करें और उनको अकोमोडेट करें उसी हिसाब से. और वो कैसे करेंगे? बाय फैसिलिटेटिंग देम, बाय प्रोवाइडिंग देम एडिक्वेट रिसोर्सेज. उसके बाद फाइनली एट द एंड ऑफ द लेक्चर द फाइनल नोट, IMC इज ड्राइविंग द नीड फॉर क्लोजर एजेंसी क्लाइंट रिलेशनशिप्स. अब जो इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन जोन्स है वो ये कोशिश कर रहा है कि जो एजेंसी और क्लाइंट का जो रिलेशनशिप है वो बेटर हो जाए, वो इम्प्रूव हो जाए और वो दूसरे एक दूसरे की यानी कि जो कम्युनिकेशन उसको अंडरस्टैंड कर सकें. फॉल आउट क्या है कि सम मार्केटर्स आर कंसोलिडेटिंग देयर रिलेशनशिप विद फ्यूअर एजेंसीज. अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि कुछ मार्केटर्स जो हैं कि जैसे वो पहले बहुत सारी एजेंसीज के साथ काम करते थे या उनकी सर्विसेज लेते थे, अब वो क्या नाम है थोड़ा टू सम एक्सटेंट चूजी हो गए, दे आर वर्किंग विद फ्यू एडवर्टाइजिंग एजेंसीज ओनली. और उसने उसकी एग्जाम्पल क्या दिया है कि IBM कट 70 एजेंसी फ्रॉम इट्स US$500 मिलियन अकाउंट. कि IBM ने जो है अपनी जो नंबर ऑफ एडवर्टाइजिंग एजेंसीज थी उनको कम कर दिया है, हालांकि उसका ये बहुत उस वक्त बहुत बड़ा एक बजट था, लेकिन अब वो इतनी ज़्यादा एडवर्टाइजिंग एजेंसीज के साथ काम नहीं कर रहा. तो ये एक ड्रॉबैक है कि कस्टमर जो है ऑर्गेनाइजेशन जो सी हैं इंस्टेड ऑफ वर्किंग डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन नाउ दे आर कंसंट्रेटिंग ओनली विद दोज एडवर्टाइजिंग एजेंसीज कि हु कैन डिलीवर, हु कैन परफॉर्म, हु हैव द रिसोर्सेज. यहाँ पर जो सोचने की बात है वो दोनों के लिए है. एक तो ये एडवर्टाइजिंग एजेंसीज को भी अपने जो रिसोर्सेज हैं, अपनी जो एफिशिएंसीज हैं, अपनी सर्विसेज जो हैं उनको अपडेट करना चाहिए ताकि कस्टमर उनकी इम्पोर्टेंस को रियलाइज़ करे और वो उनके साथ इन टच रहे. और दूसरा ये है कि ऑर्गेनाइजेशंस को भी इस चीज़ का रियलाइज़ करना चाहिए कि अगर एडवर्टाइजिंग एजेंसीज बेटर काम कर सकती हैं तो उन्हें उनकी सर्विसेज लेनी चाहिए ताकि एंड रिजल्ट जो से हैं वो ज़्यादा अच्छे आए. इसी के साथ आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं. और ये वो सारे सोर्सेज हैं जहाँ से कि इंफॉर्मेशन कलेक्ट की गई आज के लेक्चर को तैयार करने के लिए. और उसके बाद हमेशा की तरह आज की छोटी सी अच्छी सी बात, नेवर वरी अबाउट नंबर्स, हेल्प वन पर्सन एट अ टाइम एंड ऑलवेज स्टार्ट विद द पर्सन नियरेस्ट यू, मदर टेरेसा. हम सब जानते हैं मदर टेरेसा को, उन्होंने सोशल वर्क किया उन एरियाज में किया जहाँ पे कि बहुत गरीब लोग रहते थे. अब उन्होंने एक बहुत अच्छी बात की है कि अक्सर ये होता है कि हम जब अपने इर्द गिर्द देखते हैं तो हमें समझ नहीं आती कि हम कहाँ से शुरू करें. हम मदद करना भी चाहते हैं लेकिन हमारे अपने रिसोर्सेज या हमारी अपनी कैपेसिटीज इतनी ज़्यादा नहीं होती और हम देखने के बावजूद खामोशी से आंखें बंद करके बैठ जाते हैं और ये सोचते हैं कि मैं अकेला क्या कर सकता हूँ. उसका जवाब जो है मदर टेरेसा ने बहुत अच्छे तरीके से दिया है. उसने कहा है कि आप इस चीज़ को भूल जाएं कि कितने लोग जो है वो ज़रूरतमंद हैं और कितने लोग नीडी हैं. आप सिर्फ एक शख्स की मदद करना शुरू करें और उस शख्स की मदद करना शुरू करें जो आपके सबसे ज़्यादा करीब है. और अगर हम में से हर कोई इसी ही तरह स्टार्ट करें तो इंशाल्लाह अ डे विल कम कि वी विल नॉट फाइंड एनी नीडी पर्सन अराउंड अस. इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा. इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए लेक्चर के साथ. अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा और हमेशा की तरह अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा. अल्लाह हाफिज.